নজর রাখবো পরবর্তী সংবাদে গোমাতার সার্বিক বিষয়বস্তু তুলে ধরতে এবার আজ সাংবাদিক সম্মেলনের আয়োজন করা হয়েছে আজ আগরতলার জগন্নাথ জিও মন্দিরে এবং আজ গোমাতা বিষয় নিয়ে দেশের সব রাজ্যে যাচ্ছেন পরম শ্রদ্ধেয় শঙ্করাচার্য স্বামী অভিভূতেশ্বরানন্দ যে আজ ত্রিপুরাতে পাড়ি দিয়েছেন ত্রিপুরাতে এসেছেন এবং সেখানে সাংবাদিক সম্মেলনে তিনি সামিল হয়েছেন গোমাতার সার্বিক বিষয়বস্তু আজ তিনি তুলে ধরেছেন তাদের কি বক্তব্য রয়েছে কি বলছেন তিনি শুনুন জানকারী হ্যায় हमारे शिष्यों ने पहले ही आकर के आपको सूचना की थी कि हम सनातन धर्मियों के लिए हिंदुओं के लिए गाय धार्मिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण सदा से रही है वेदों में पुराणों में शास्त्रों में और हमारी परंपरा के इतिहास में जहाँ भी आप देखेंगे गौ माता का महात्मा ही भरा हुआ है हमारे राम हमारे कृष्ण जो हमारे आराध्य हैं जिनके नाम का जप यहाँ पर हम बैठ कर ये करते हैं उन्होंने भी गौ माता के लिए अवतार धारण किया उन गौ माता की प्राण और प्रतिष्ठा दोनों की रक्षा के लिए इस समय हम लोगों को आवाज़ उठानी पड़ रही है आपको ध्यान में हम दिलाना चाहेंगे कि भारत की आज़ादी के पहले से ही इस बारे में आंदोलन चलता रहा लोगों ने कहा था कि अगर अंग्रेज यहां से चले जाएंगे तो राज स्थापित हो जाएगा और तो जब स्वराज हो जाएगा तो हम कलम की पहली नोक से गौ हत्याबंदी करेंगे और गौ माता की प्रतिष्ठा को बहाल करेंगे लेकिन अठहत्तर साल लंबा समय बीत गया जाने कौन कौन पार्टियों की सरकारें आई चली गई फिर से आ रही हैं फिर से चली जा रही हैं हम बहुसंख्यक हिंदुओं का वोट ले रही हैं और हमारी ही आराध्या गौ माता का जो मांस है उसका व्यापार कर रही हैं तो इस बात को लेकर के सारे देश के हिंदू बहुत ही दुखी हैं और वो चाहते हैं कि इस बारे में केंद्र सरकार कानून बनाए लेकिन कानून नहीं बनता हुआ देख करके सब देशवासी हिंदुओं की सनातन धर्मियों की सौ करोड़ के करीब लोगों की भावनाओं को स्वर देने के लिए हम स्वयं इस समय भारत यात्रा पर निकले हुए हैं और गौ प्रतिष्ठा ध्वज के नाम से गौ माता की प्रतिष्ठा का जो ध्वज है उस ध्वज की स्थापना हम सभी प्रदेशों में कर रहे हैं ये गौ प्रतिष्ठा ध्वज इसकी स्थापना प्रदेश में की जा रही है तात्पर्य यही है कि गौ माता की जो प्रतिष्ठा है उनका जो सम्मान है वो सुरक्षित किया जाए वो पशु नहीं है राज्यों ने और केंद्र की सरकार ने उनको बसुस की सूची में रखा है जबकि हमारी परंपरा ने कभी भी गाय को पशु नहीं माना गाय को देवता माना है और उसी तरह से उनकी पूजा की है इसलिए गाय की जो प्रतिष्ठा परंपरा से हमारे यहाँ रही है उस प्रतिष्ठा को बहाल किया जाए और उनके प्राण को लेने वाले के लिए दंड का विधान किया जाए ये दो मांग हमारी है और इसी मांग को लेकर के भारत के सभी प्रदेशों में हम जा रहे हैं इसी क्रम में आपके त्रिपुरा प्रदेश के अगरतला राजधानी में हम आए हैं और आपसे हमारी আপনারা শুনলেন সারানন্দ বক্তব্য কার্যত আছে আগরতলা জগন্নাথ জীয় মন্দিরে ওনার বক্তব্য শুনতে এবং আজ দেখা গেছে জগন্নাথ জিও মন্দিরে যারা ধর্মপ্রাণ মানুষরা রয়েছেন তাদের উপস্থিতি পরিলক্ষিত হয়েছে এবং সারপি বিষয়ে আজ তিনি খতিয়ে দেখেছেন একই সঙ্গে গোমাতার বিষয়বস্তু আজ তুলে ধরেছেন ভক্তদের উদ্দেশ্যে ছোট একটি বিজ্ঞাপন প্রীতি সঙ্গে থাকুন